तो भाई यहाँ पे एक छोटा सा कंपैरिजन वीडियो हो रहा है। यहाँ पे बेनेली में SC प्रोजेक्ट और यहाँ पे एक्सेल 55। बेटर साउंड किस में आ रहा है आप चेक करो। हालांकि साउंड सेम रहेगा, बस छोटा सा डिफरेंट रहेगा। यस भाई, अपनी एक्सेल 55। कमेंट करना भाई लोग, आपको कौन सा बेटर लगा। दोनों ही सही है, दोनों इनलाइन 4 है। फिर भी आपके हिसाब से बताओ आपको कौन सा ज़्यादा पसंद आया।